सो दोस्तों आज मैं लेकर के आया हूँ अभी तक का सबसे बड़ा लुटेरों का लुटेरा वाला इनामी धमाका कुरकुरा पैकेट। और दोस्तों यह पैकेट जहाँ से लेकर के आया हूँ वहाँ के बच्चे बोलते हैं इसमें से बहुत बढ़िया बढ़िया सामान सब निकलता है। यह बात सुनते ही हम जल्दी से करने लगते हैं पैकेट की सस्ती वाली अनपैकेजिंग। लेकिन इसमें से जो निकलता है उसे देखने से पहले अगर आप एक स्मार्ट बच्चे हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा कि आप एक गंदे बच्चे। और 75 मल्टीप्लाई 75 कितना होता है कमेंट में जरूर बताएं। यह देखो गाइस, जरा तो मुझे व्हाइट कलर का बाल में लगाने वाला रबर मिलता है, यह तो काफी लाजवाब है।